नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सिद्धार्थ। आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल मेडिसिन न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इस मेडिसिन के बारे में, इस टैबलेट के बारे में, जिसका नाम है टोरेक्स टैबलेट। टोरेक्स टैबलेट टोरक कंपनी का एक जाना माना प्रोडक्ट है। बहुत सारे लोगों ने पहले भी इसका नाम सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने पहले भी इसका इस्तेमाल किया होगा और बहुत सारे लोग इस्तेमाल करने वाले होंगे, तो उन्हीं के लिए वीडियो आज हमने बनाई है। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को खांसी और नज़ले की समस्या रहती है, उनके लिए ये एक बहुत ही असरदार, बहुत ही बेहतरीन दवा है। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को ज़ुकाम बार बार होना या फिर ज़ुकाम का इन्फेक्शन होना या फिर ज़ुकाम की एलर्जी होना, ये सारी समस्याएं रहती हैं। वहाँ पर भी ये टैबलेट आपको बहुत ही असर देगी, बहुत ही आपको बेहतरीन इसका रिज़ल्ट मिलेगा। दोस्तों, ये टैबलेट बलगम को बाहर निकालती है और बहुत ही जल्दी आपको खांसी में रिलीफ दिलाती है। दोस्तों, बहुत ज़्यादा खांसी होने की समस्या पर आप लोग इसके साथ टोरेक्स सिरप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है। खांसी या जुकाम जैसी भयंकर समस्याओं में आपको इस टैबलेट का रिज़ल्ट बहुत ही जल्दी मिलेगा और बहुत ही बेहतरीन मिलेगा। अब दोस्तों, बात करेंगे इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो दोस्तों, इसमें एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड डला हुआ है 30 मिलीग्राम में। इसके अलावा इसमें गुइफेंशन भी डला हुआ है जो कि 200 mg है। एम्ब्रोक्सोल छाती की कंजक्शन को दूर करता है, साथ ही साथ बलगम को भी बाहर निकालता है। इसके अलावा गुइफेंशन खांसी और ज़ुकाम दोनों की समस्याओं में बहुत ही बेहतरीन है। अब दोस्तों, बात करेंगे इस टैबलेट के प्राइस के बारे में। तो 60 रुपये में आपको ये 10 टैबलेट कहीं से भी मिल जाएगी, कहीं से भी आप इसे ख़रीद सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं। कंपनी की बात करें तो टोरक फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड का बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 3 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। दोस्तों, अस्थमेटिक कफ में, वूपिंग कफ में, पोस्ट सर्जिकल कफ में, ड्राई कफ में, स्मोकर्स कफ में, क्रोनिक कफ में, इन सारी तरह की खांसी में आप लोग इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। बात करेंगे दोस्तों इसका यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो दोस्तों, इस टैबलेट का इस्तेमाल आपको एक टैबलेट खाना खाने के बाद सुबह, एक शाम गुनगुने पानी के साथ इसका सेवन करना है। 3 से 5 दिन तक लगातार सेवन कर सकते हैं अगर आपको ज़्यादा खांसी की समस्या रहती है। ये टैबलेट आपकी बलगम को, खांसी को हमेशा के लिए ख़त्म कर देती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।